बस हो जा रहे हैं यार। सलमान भाई भाई दिखा भाई। अहमद भाई क्या कहना चाहेंगे आप? बस मेहनत का नतीजा है और दोस्तों की सपोर्ट का नतीजा है। दोस्तों ने भरोसा किया मुझ पे, टीम ने ज़ावियार 11 के भरोसे की वजह से आज ये कामयाबी मिली है। वो थर्मल वाली साइड चली गई, आप बारियां डाल के ना 1 2 वो गंजूराम मैं पहल खेलूंगा ऐसे तो पैर खेलेगा भैया जी को कहा दूसरी बारी से डालेंगे, पैर डालेंगे नहीं क्योंकि मेरी बारी है भाई। ऐसे पैर खेलेगा। हाँ भाई कैसे हो, सब ठीक ठाक हो गए उम्मीद है। तो यार आज का व्लॉग बड़ा ही मज़ेदार होने वाला है। मैंने पहले व्लॉग जो लास्ट व्लॉग अपलोड किया था वो गया था तकरीबन 7-8 रमज़ान को, और आज दोबारा 29वां रोज़ा चल रहा है और व्लॉग ये शूट हो रहा है। तो आज बड़ा ही मज़ेदार व्लॉग होने वाला है। मैंने कहा आप सबसे पूछ लूँ रमज़ान से रमज़ान ठीक ठाक गुजर गया, पेट शेट में दर्द तो नहीं है पकौड़े समोसे खाने की वजह से, तो मैंने कहा आज दोबारा व्लॉग बना लेता है। व्लॉग बड़ा मज़ेदार होने वाला है। मज़ेदार इस तरह से होने वाला है क्योंकि हमारे होम ग्राउंड में आने वाली है टीम। एक टीम आ रही है जो कि 2-3 दिनों से हमारे साथ खेलने आ रही है, लेकिन उन्होंने अब चैलेंज किया। उन्होंने कहा आज के दिन तुम हमें हरा के दिखाओ, जो कहोगे देंगे। मैंने कहा आ जाओ ठीक है, चैलेंज एक्सेप्ट किया है। अपने लड़के भी आने वाले होंगे तकरीबन थोड़ी देर में, इशा की अज़ानें हो रही हैं, थोड़ी देर में आ जाते हैं और वो भी आ जाते हैं। तो आज है हमारे उनके साथ सीरीज, बड़ा मज़ेदार व्लॉग होने वाला है, मिस नहीं करना। जो क्रिकेट से लव करते हैं ना उन्होंने तो बिल्कुल मिस नहीं करना। अब बहुत अच्छी टीम है, मैं आपको उसी टाइम इंट्रोड्यूस कराऊंगा उनके साथ, क्योंकि वो बहुत ही अच्छी टीम है और माशाल्लाह अच्छे लेवल पे, नेशनल लेवल पे भी खेल रहे हैं वो। खैर यहाँ छोटे ग्राउंड में आ रहे हैं यार, उनकी मेहरबानी है। ठीक है, तो कल परसों भैया जी की थोड़ा गर्मा गर्मी हुई थी, लेकिन वो आ रहे हैं दोबारा, तो आज उनके साथ मैच है। आपको मैं मैच दिखाता हूँ। दोबारा से जोगर करते हैं, ठीक है, और उसके बाद निकलते हैं। ये कैसे हो भैया जी? भैया जी भाई जी सुने आपने कल परसों कोई लड़ाई किया है? किसके साथ? वो भाइयों को आपने नाराज कर दिया था। मेरे सर में आज चैलेंज मैच ऐसे भाई कोई मैंने नहीं लगाया। भैया जी हमारे लीडर हैं भजन, ये हमें लीड कर रहे हैं। खेल रहे नहीं, मैं तो भैया ये भाई मुझे ये सिर्फ है ना वो अंपायर खड़ा देते हैं, हम चुप करके ठहर जाते हैं। हुए शलाला वासी भाई टीम के कैप्टन था शलाला। बस हो गया इंट्रो, हो गया साथी बैठे गुफरान भाई जो डेली हारने आते हैं यहाँ पर आते। यारिन भाई का नाम नहीं पता यार। भाई आपका नाम क्या है? इकराम भाई। लोलो भाई यार, ये सलमान भाई हैं यार। भैया आपका नाम क्या है? जैन भाई यार, ये देखो ये बड़े अच्छे यार बैट्समैन है। शादी ये फील्डिंग कीमती आन जान बान सारा कुछ। कप्तान साहब हेलो कर दो यार। ये भैया जी खड़े हैं, ये अमर भाई, ये चलो ठीक मदनी साहब, ये मुलेर खड़े हैं, मुलेर यार बड़ा भी यही खड़ा है और ये यार आउट कर दिया यार। सब कितना विन है? 31 का विना, और तेरी कार्यक्रम की लाला तो तेरी जिंदगी में तो जितना मैच खेला ना मैं दिल का सर फाड़ देता यार देख पहला चौका गलत छोड़ा है इन्होंने। हमारी बालर की कोई गलती नहीं है, फील्डर की गलती है बस है यार 31 का विन है पहला मैच। देखो जी आप क्या बनता है। यार भाई जरा आगे एक और सारा खा के गए, ये देखते हैं बनाता कितना है। खाने को तो 20 बिस्कुट खा जाते हैं, बनाने की बारी है। कुछ भी नहीं हुआ, 2 बॉलें मिस कर दी है। एक्शन देखो, इन्हें ऐसे पैर करते हैं जैसे शाहिद अफरीदी के बाप ही हैं, और खेलने के बाद ये तो बाल टच नहीं होती उनसे। ये बोल्ड हो गया, ये बोल्ड हो गया ज़ावियार साहब। ठीक है, ये क्लिप अगर ये काट देगा ना मैं खुद लगाऊंगा ये क्लिप, लाना था इस पे। ये देख लें, ये आवर पैसे आते हैं। अमर भाई कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। अमर भाई भाई कैसे हो? मैं ज़ावियार की यूट्यूब फैमिली को ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सब भी अपनी ज़िंदगी के अंदर स्पोर्ट्स को लेके आएँ, ताकि अपनी फिटनेस को बरकरार रखें और इस तरह एंजॉय किया करें, चाहे जो भी टाइम मिले आपको एंजॉय करने का। आज का मैच हम कुदरती तौर पे पहला मैच हार रहे हैं, नेक्स्ट मैच में देखते हैं क्या बनने वाला है इंशाल्लाह। आजा भाई दिखा भाई।
ओह आज भाई ये सीन आ गया। मैंने पहले कहा था, मैंने बाल भी कर दिया। और बॉल मैंने जी जी क्या बोल वो जाड़ के अंदर आई है। भाई साहब पहला मैच तो हम हार गए। भैया टच मैच बने। पहला मैच हार गए, लानत है सारों मेरे समेत। इसके ऊपर तो डबल ट्रिपल लानत है। कलवे भाई मैं जूम करके दिखाऊंगा अपने यार को। गोप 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 लाले को लेके डुई आ गया। अभी यार मकसूद भाई को बड़े गंदे लगते हैं। यार गुफरान भाई ने भी छक्का मार के आउट हो गया। कितना विना है दूसरे मैच में? 21 का। तेरी कितनी वाइट हैं? 4 लानत है तेरे मुंह पे। 4 और कितनी? 8 वाइट है, 8 वाइट है। 6 पता नहीं 8 वाइट है यार 21 का विन है दूसरा मैच। 7 वाइट है, एक चौका। हमारे लिए 21 का विन है। आगे चौका, पहली बार 4 स्कोर। शुक्र है इन्होंने भी कोई शॉट मारी है। ये बॉल ये हमेशा ऐसे आ जाते हैं, बल्ला और इनर ऐसे पहन के जाते हैं जैसे इन्होंने सारे छक्के नहीं मारने, मगर ये ऐसे हमारे साथ खेलते हैं। दूसरे ओवर की 1 बॉल 6 स्कोर में आउट हो गया हूँ। और यहाँ पर शेख साहब लानत है, ये हमारी साइड पे है। आज के दिन में वासी भाई और फरदेल की चाल चल रही है। 2 बॉलें 10, 3 बॉलें 11 स्कोर तक हम इस भाई की बदौलत पहुंच गए हैं। ओह शॉट अच्छा था। कर लेगा वो 2 हो गया है। 16 रोशान को रोशान पे फोकस करो। 11 बॉलों पे 2 स्कोर। ओए चौका। दैट्स अप हो गया स्कोर। एक मैच भाईजान बराबर हो गया। एक मैच बराबर। इसका भाई भाग गया। इसका भाई है ही रहूंगा। 2 ओवर में रन आउट हुआ है, भाग गया। इसका भाई है ही रहूंगा। बारी के भुक्के फिर पहली बाल पे आउट होके भाग जाते हैं। अहमद तेरे भाई के बारे में कह रहा है। ठीक है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनल मैच है ना, इंशाल्लाह जीतेंगे। ये भैया दोबारा जा रहे हैं, फुल एनर्जी में आ गया बेईमान टीम। शीजू साहब बॉलिंग कराते हुए और ये रन आउट, अपने खिलाड़ी खुद को ही आउट कराएंगे। ये रन आउट दे दो। ये देखो आवाज देखो, जिसामत देखो, आवाज देखो। चौका। ये प्लेयर है जिसने उसे आउट करवाया और ये खुद भी आउट हो जाएगा। 10 स्कोर हो गया हमारा। दूसरा ओवर है। ये देखें, ये अपने भाई को भी यहाँ से आउट करवाएगा। 5 बालें 11 स्कोर। ये भी सिंगल का कह रहे हैं, मगर मुझे लग रहा है ये जावियार को आउट करवाने के लिए आए हैं। शक्लें दिखा दे रहा हूँ और क्या ईंटें दिखा रहा हूँ। ओ दो की है मेन प्लेयर। चेक करें इनकी क्लासिकल शॉट है। अच्छा भाई आखिरी ओवर है। 36 स्कोर है। 4 बॉलें हो गई हैं। हम टारगेट दे रहे हैं। पिछला मैच हम जीत चुके थे। वेल प्लेड चौका। 40 स्कोर हो गया। भाई जी लास्ट बॉल है, आउट है। ओके भाई 41 का टारगेट है। भाई कितना स्कोर है? 25 है। वो कह रहा 41 है। 41 है यार। 40 बनाए। मैं तो 4 खाया तेरा। भाई एक बार फिर से एंजॉय द पार्टी। कैसे?
बस यार सलमान भाई ये है यार, यही बात है बस यार। दो यार ये वासी भाई बड़ी गंदी तरह उठे हुए हैं यार, ज्यादा शुगर लगाते। वासी भाई क्या कहना चाहोगे? कौन से वाले? पकड़ो बहुत पकड़ो। हमारे हक में हो सकता था पर इंटरव्यू लिया, बताओ को जाओ उसका इंटरव्यू लिया मुश्किल भाई का वेट नंबर 3 अहमद भाई क्या कहना चाहेंगे आप? बस मेहनत का नतीजा है और दोस्तों की सपोर्ट का नतीजा है। दोस्तों ने भरोसा किया मुझ पे, टीम ने ज़ावियार 11 के भरोसे की वजह से आज ये कामयाबी मिली है। चक्का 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 क्या हुआ? यार 2 पे 3 वो चौके रहते हैं ना हमें। वासी भाई से पहले हाँ पकड़ो पकड़ो बस हो जा रहे हैं यार। सलमान भाई उस्मान को पकड़ ले। अच्छा यार तो मैच खत्म हो गया, कप्तान जीत गया मैच, जीत गया, सीरीज जीत गया। अल्लाह करा, मैं दुआओं से जीते, वैसे हमारी करतूत नहीं जीतने वाले। वो एक तरह यार छोड़ गया दरमियान। यार ऐसे प्लेयर नहीं चाहिए जो हमें बारी खेल के भाग देना, ऐसे प्लेयर नहीं चाहिए। टीम को कप्तान रन आउट हुआ, भाग गया। रन आउट हो गया तो क्या हो गया? भाग जाओ तुम। किसको बात करनी तुमने? इधर प्लाटे बैठ के बातें कर लो जो तुमने करनी। ओ छाटे पर नहीं नहीं भैया जी, बाल गुम नहीं करनी भैया जी। मैच में बारी नहीं मिलती ना, वैसे खेल। भैया जी आपके पैगाम में हमारा 40 सेकंड करवाया। मेरे देख लो आखिरी चौका मारा उससे आप लोग जीत गए। हाँ सही बात है। और मेरी भैया जी यार मैंने इतने चौके मारे हैं भैया जी। ओ भाई जी ये तो वही है ना कि सीधे से छक्का जा रहा, क्या करने लग गया यार इतना स्कोर पड़ा था यार, मैंने कहा पैन कैसे आता है जैसे शाहिद अफरीदी का कप्तान मारे नहीं है यार। नहीं मारे, कोई नहीं मारे। मैंने वीडियो बनाई है, अगर ये कट ना करे ना तो बोल्ड होने की वीडियो बनाई 2 मैचों में इसकी, देखना जूम करके इसकी बेइज्जती प्रो मैक्स। बेस्टी प्रो मैक्स। ठीक है कप्तान, अल्लाह हाफिज। वो थर्मल वाली साइड चली गई, आप बारियां डाल के ना 1 2 वो गंजूराम मैं पहल करूंगा ऐसे तो पहल खेलेंगे भैया जी को कहा दूसरी बारी से डालेंगे, पहल डालेंगे नहीं क्योंकि मेरी बारी है भाई। ऐसे पहल खेलेंगे। बारियां चुनो भाई, चलो भाई। 1 2 3 4 5 भाई जी ये वाली मेरी है। नहीं देखी छोड़ दे, उसने जो चुन लिया ठीक है। चल हट जा। हाँ चौथ हट जा। अबे मैंने तो देखा भी था यार। ओए होए थोड़ी सी गलती हो गई यार, थोड़ी सी गलती हो गई यार। ठीक है यार, ये था हमारी थर्मल की साइड आई हुई थी आज मुजफ्फरगढ़ की। हमारे पास मेहमान बने हुए थे सीरीज के लिए, उनसे उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। व्लॉग पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और इंशाल्लाह जल्द मुलाकात होगी नेक्स्ट व्लॉग में। तब के लिए अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज भाई जी, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज।